जंगल के किनारे गोपी नाम का एक छोटा तोता रहता था। उसका घोंसला पुराना था और खाने के लिए भी मुश्किल से दाने मिलते थे। गोपी रोज सुबह जल्दी उठकर मजदूरी करता, कभी हाथी को पीठ खुजाना, बंदर को फल पहुंचाना और खरगोश के बच्चों को रास्ता दिखाना। इस काम के बदले उसे थोड़े थोड़े दाने मिलते। धीरे धीरे वो दाने बचाता गया और एक दिन उसने उन दानों से अपने लिए मजबूत, सुंदर और बड़ा घोंसला बना लिया।